हेलो गाइस, देखें जरा कैसे एक मछली को, बड़ी मछली को देखें कैसे उसको साफ करते हैं, काटते पीटते हैं, कैसे पकाते हैं उसको। देखें जरा कितनी बड़ी मछली है ये। इसके पंख कितने बड़े बड़े हैं, देखें जरा। बहुत बड़ी मछली है यार। जो कैसे उसको तलने खिला रहे हैं, देखें जरा।